हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो गाइज आज ये स्क्रू ड्राइवर है, बैटरी से चलने वाला। सॉरी, बैटरी से तो नहीं, इसके अंदर एक कार्ड लगा हुआ था। तो दिखाता हूँ मैं आपको कौन सा कार्ड था इसके अंदर। तो इसके अंदर ये वाला कार्ड लगा हुआ था। ये तो ये चाइनीज है, वही वाला जो चले तो शाम तक, ना चले तो शाम तक। तो इसके अंदर ये कार्ड फूक गया है। तो ये जो मशीन है इसकी है, ये तुम्हारी DC 36V, यानी कि DC 36 वोल्ट की। तो अब 36 वोल्ट कहाँ से लाएं? ना तो कोई चार्ज है 36 वोल्ट कम पे, और ना ही कोई ट्रांसफार्मर है ऐसा जिससे हम इसे चलाएं। अब मैं 12 वोल्ट से चला रहा हूँ, आपको चला के दिखा देता हूँ। तो हम अभी चला के नहीं दिखाऊँ मैं, अभी वीडियो में आपको चला के दिखाऊँगा अगर। तो हम इसके अंदर क्या करेंगे, इसके अंदर एक चौक लगाएंगे और इसमें देखेंगे कुछ कमी वगैरह कुछ तो नहीं है। और इसके अंदर हम एक चौक लगाएंगे और लगाने के बाद फिर इसे चलाएंगे। तो चौक हम अलग से लगाएंगे इसमें, मतलब अलग से एडजस्ट करने का सिस्टम बनाएंगे। तो दिखाते हैं हम आपको कैसा होता है। पहले ऐसे खोल के इसके अंदर से जो भी कमी है वो ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आपको। तो बने रहिए वीडियो में और बजाना, और वीडियो लाइक ज़रूर करना। मेरी सारी वीडियो देखो, लाइक करो और अपने दोस्तों को शेयर करो ताकि सबको नॉलेज मिल सके। ठीक है, तो वीडियो ज़रूर, मतलब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना मेरा भाई, प्लीज़। तो गाइस ये भी हमारी मशीन, और हम इसके स्क्रू खोल लेते हैं एक बार, और स्क्रू खोल के चेक करते हैं इसके अंदर क्या क्या सामान है, कैसे कैसे लगेगा। कार्ड तो मैंने इसका निकाल लिया था, पर मैंने इसे चलाई थी 12 वोल्ट से, तो ये चली नहीं, झटके मार रही थी, टिक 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 ऐसा कर रही थी। तो इसकी एक मशीन और है, तो उसमें मैं चौक नहीं लगाऊंगा, उसमें मैं उसे 12 वोल्ट से करूँगा कि 12 वोल्ट से कैसे चले। तो अभी फ़िलहाल मैं इस मशीन में कुछ नहीं करता, इस मशीन में ये चेक करूँगा कि इसे 36 वोल्ट से ही चलाऊँगा मैं। ठीक है, बट नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा मैं जिससे ये लिखा हुआ देखो 24 और 36। ठीक है, ना तो हमारे पास 24 का है ना 36 का। तो हम पे ट्यूबलाइट वाली चौक है, वो लगा कर देखेंगे इसके अंदर चल जाएगा। तो फिर इसका नेक्स्ट वीडियो में जुगाड़ बना के देखूँगा। अभी फिलहाल मैं चला के और चेक करके सब कुछ करके दिखाऊँगा तुम्हें। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इसी में चला के सब कुछ करके दिखाऊँगा, बट फिर मैं दूसरी वीडियो में ये मतलब थोड़ा एंटिक करूँगा इसे। तो ये मैंने स्विच लगाया है इसमें अलग से, और ये वाला स्विच लगाया है अलग से। इससे हमारा ये लेफ्ट राइट होगा, और इससे हमारा ये चलेगी मशीन। मेरी आवाज़ सुन सकते हो इसकी स्विच की। तो मैंने ये 12 वोल्ट से चलाई थी पर मज़ा नहीं आया। तो इसके स्विच के तार ये आपको दिखाता हूँ। तो ये स्विच के तार हैं, ये मोटर का तार आ रहा है। तो मोटर वाला इसकी स्विच की लेग पे लगा हुआ है, पहली लेग पे। ठीक है, और फिर मोटर का जो दूसरा माइनस वाला तार आया है तो स्विच की दूसरी लेग पे लगा हुआ है। ठीक है, फिर यहाँ से सीरीज बनी हुई है, यहाँ से क्रॉस में। तो यहाँ से स्विच का तार एक यहाँ लगा हुआ है और यहाँ से एक यहाँ लगा हुआ है क्रॉस में, ऐसा बनी हुई है। ठीक है, और बैटरी के तार माइनस प्लस एक इस पर लग गया, एक इस पर लग गया चौक पे। तो आप 12 वोल्ट की बैटरी से चला सकते हो उसे, और अगर बैटरी को डबल कर दोगे तो 24 वोल्ट बनते हैं, पर वो मज़ा 24 में भी नहीं आएगा डबल बैटरी से चलेगी। और हम दूसरी वीडियो में बना के दिखाऊंगा, एक और रखी है मेरे पे ऐसी, तो उसे करके दिखाऊंगा मैं 12 वोल्ट से चलने वाली, क्योंकि मोटर की वाइंडिंग करूँगा उसकी। तो मैं इसे पहले करके दिखाता हूँ आपको। तो इसके स्विच वगैरह के तार सही लग रही है। ठीक है, तो ये मैंने करी थी, इसमें से मैंने कार्ड वगैरह रिमूव कर दिया था, तो मैंने इसका अंदर का दिखाया आपको, ये देख लीजिए अंदर का। ठीक है, तो अब मैं इसे ऐसे लगा के ऐसे पैक करके
और इसमें दूसरी चौक लगा के और चला के दिखाऊंगा आपको। ठीक है, तो ये रही हमारी चौक और इसके वायर हम थोड़े थोड़े से छील लेते हैं कटर की मदद से। तो ये हमने कटर की मदद से छील लिए और ये हम लगा देते हैं इसमें ऐसे। तो गाइस ये ट्यूब लाइट जो फ्रिज वगैरह होते हैं ना उनमें जो लाइट लगी रहती है उस लाइट का है, तो उस पर लिखा होगा ये कितने वाट की चौक है। इस पर लिखा हुआ है 67 वाट की, 67 की। तो 67 तो बहुत होते हैं यार, देखते हैं कभी मशीन फूक जाए हमारी। तो मैं पहले इसमें करंट देता हूँ और मेरे बाद आपको दिखाता हूँ। तो गाइज इसके जो तार हैं उल्टे लग गए हैं मेरे से, तो मैंने सीधे लगा के और जब चला कर दिखाता हूँ। 36 ऊपर वाला हो गया तुम्हारा, नीचे वाला 16 वाट, ऊपर वाला 24 वाट, नीचे वाला 67 वाट। ठीक है, तो जो नीचे वाला है ना वो 67 वाट का है, एक 16 वाट का है और एक 36 वाट सॉरी 24 वाट का है। तो अब हम इसमें यहाँ लगाएंगे तार और इसे चलाएंगे। पहले से ऐसे तार लगा कर चेक करते हैं इसमें करंट आ भी रहा है, कभी हम खराब चौक उठा लाए हों। तो गाइस मैं इसमें दूसरे वायर में कनेक्शन करता हूँ, क्योंकि नीचे वाला जो है कम वाट का है, इसमें 2 वाट लिखे हुए हैं ना, तो नीचे वाला कम वाट का है, ऊपर वाला ज़्यादा वाट का है। वैसे गाइस चौक से डायरेक्ट मोटर चलती नहीं है और डायोड लगाना पड़ता है हमें एक, तो फिर भी हम पहले ऐसे चेक करेंगे डायरेक्ट बिना इसके। तो देखो ठीक है, अब इसे चला के दिखाते हैं आपको। 1 मिनट रुकिए। ये हो गया हमारा काला, हो गया हमारा लाल। तो लगा दिया मैंने तार। तो गाइस देखिए, ये रुक भी नहीं रही। ये देखने में ऐसा लग रहा है कितनी मंदी चल रही है, बट ये बहुत तेज चल रही है। इतनी तेज नहीं कि शुरू तोड़ दो, पर ये सही चल रही है। देखिए, तो देख सकते हैं आप, ये दिख रही होगी आपको घूमती हुई। ये रहा, तो ये चल रही है इधर, ठीक है, लेफ्ट, तो अब ये चलेगी राइट, ठीक है, अब ये लेफ्ट, अब ये राइट। तो ये स्विच लेफ्ट राइट का है, ठीक है गाइस। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। और इस मशीन के अंदर कुछ भी नहीं होता, बस एक मोटर होती है और स्विच का ही सारा खेल है इसके अंदर। यहाँ गियर बॉक्स होते हैं, तो गियर बॉक्स तो खराब हो नहीं सकते, तो उसमें खोलो, उनकी ग्रीसिंग करो
बस ठीक है। और मोटर जो होती है, मोटर फूक भी जाएगी तो हम उसकी वाइंडिंग कर सकते हैं। तो उसकी वाइंडिंग की वीडियो मैंने डाल रखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप जाकर देख लेना। तो इसकी वाइंडिंग में 30 नंबर तार डलता है, 30 टन डलते हैं। तो आप बांधना चाहो बांध सकते हो उसकी मोटर भी। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी मोटर बांधनी भी दिखाऊंगा कि इसकी मोटर बांधने के बाद इसकी स्पीड, इसके आरपीएम हाई कर दूंगा। मतलब वो तो आती है ना जो दूसरी मोटर आती है हाई क्वालिटी वाली, तो मैं इसके आरपीएम हाई कर दूंगा तो ये इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। मतलब इस तरीके से स्पीड नहीं बढ़ेगी, गेयर बॉक्स रहेगा इसके अंदर तो यहाँ स्पीड इतनी नहीं दिखेगी, पर जान आ जाएगी इसके अंदर, मतलब एकदम खोल देगी शुरू को, तो रुकेगी नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए तो नहीं। तो चैनल सब्सक्राइब करना मेरा, और मेरी वीडियो लाइक करना, और अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंडों को, मतलब सबको शेयर कर दो, अपने घर में भाइयों को, सबको जो जो इंटरेस्टेड हो ऐसी वीडियो से, उन सबको मेरी वीडियो शेयर कर दो। तो गाइस गुड नाइट, आज के लिए तो नहीं, रात में वीडियो शूट कर रहा हूँ। ठीक है, बाय।